मिनी रेफ्रिजरेटर का नया लॉट हमारे पास आ चुका है। चेक कर ले, ई स्कूल इसका ब्रांड नेम है। पाकिस्तान में हम इसके सोल डिस्ट्रीब्यूटर है और इसमें आपको वारंटी भी मिलेगी। फ्रिज की 1 साल की वारंटी है और 10 साल इसकी कंप्रेसर की वारंटी है। चेक कर ले, 3 इसमें साइज़ हमारे पास अवेलेबल है कि इसमें ये वाला मॉडल है। चेक कर ले, ये सबसे बड़ा साइज़ है, 113 लीटर इसकी कैपेसिटी है और ये सबसे छोटा साइज़ है, 85 लीटर इसकी कैपेसिटी है। चेक कर ले, ये मिनी बार टाइप फ्रिज है। चेक कर लें, 97 लीटर इसकी कैपेसिटी है। ग्लास का इसका ये डोर है। चेक कर लें, बिल्ड क्वालिटी इसकी बहुत खूबसूरत है। ये चेक कर ले, यहाँ पर इसमें थर्मामीटर भी दिया हुआ है और साथ इसमें कूलिंग लेवल है, यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसकी पैकिंग है। चेक कर लें, और ये ओरिजिनल ईरान का लाट है। यहाँ पर इसमें मेंशन है मेड इन ईरान और ये इनका वेबसाइट है। ये चेक कर लें, पाकिस्तान में इसके सोल डिस्ट्रीब्यूटर हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स बनाती हैं। हमारे वेबसाइट पे रीज़नेबल प्राइस पे आपको मिल जाएंगे। चेक कर ले, ये सबसे बड़ा साइज़ है। यहाँ पर इसका ये ब्रांड नेम मेंशन है और ये चेक कर ले, इसमें मिनी फ्रीज़र भी आता है। यहाँ पर इसका ये मिनी फ्रीज़र है, ये चेक कर लें, और काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी है इसकी। यहाँ पर इसमें ये कंटेनर दिए हुए हैं, यहाँ से भी इसकी टेम्परेचर को आप एडजस्ट कर सकते हैं। और ये सबसे छोटा साइज़ है इसकी, 85 लीटर इसकी कैपेसिटी है। चेक कर लें, 2 इसमें इस तरह के कंपार्टमेंट दिए हुए हैं, एक इसमें छोटा कंपार्टमेंट है, यहाँ पर भी छोटे कंपार्टमेंट दिए हुए हैं साइड पे। और ये दोनों वाइट कलर में आते हैं, ये ब्लैक कलर में है। ये चेक कर लें, बिल्ड क्वालिटी और डिज़ाइन इसकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। लिमिटेड स्टॉक में हमारे पास अवेलेबल हैं। ऑर्डर प्लेस करने के लिए भी इंपोर्ट स्टार पी के विज़िट करें।